बच्चों को खूब हंसाती। चीं चीं करके बोली प्यारी, सुन लो मेरी बात तुम्हारी। मेहनत करना, सच अपनाना, सबसे मिलकर प्यार निभाना। एक दिन आई रंग बिरंगी, साथ मिलाई तितली नन्ही। फूलों पर दोनों मंडराई, खुशियों की बरखा बरसाई। बिल्ली मौसी धीरे आई, चुपके चुपके चाल बनाई। चिड़िया बोली डरना कैसा, मिलकर रहना सबसे अच्छा। गौरैया भी साथ में आई, मीठी मीठी तान सुनाई। कोयल बोली कू कू कू, गाओ सब मिल हू हू हू। बच्चे दौड़े लेकर दाना, चिड़िया ने भी खाया खाना। खाकर बोली धन्यवाद, सबको देती प्यार का साथ। बारिश आई रिम झिम, पेड़ नाचे झिम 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 झिम। चिड़िया अपने पंख फैलाकर उड़ने लगी खुशी मनाकर। सूरज दादा हंसते आए, सुनहरी किरणें साथ मिलाए। इंद्रधनुष जब नभ में छाया, सबका मन भी खिले खिलाया। दादी बोली सुनो कहानी, प्यार सबसे बड़ी निशानी।